उन्होंने बहुत मोहब्बत की और बेटियों से बेइंतहा प्यार था। बेटों के मुकाबले में भी बेटियों की, सिर्फ अपनी बेटियां नहीं जी, अपनी भांजियाँ भतीजियाँ, चूँकि ख़ानदान के सरबराह थे। और वो आपको उनका हुस्न देखें जी, कपड़ा जूता सबका एक जैसा जी, वाह, सबके साथ प्यार, सबको वो चूँकि कारोबार सबका साझा था लेकिन हेड जे थे, इन्होंने सबको वो मसावी रखा, किसी के साथ ज़्यादती नहीं की। और सबसे जो मेरी छोटी बहन है उससे बाबा जी को बहुत शदीद मोहब्बत थी, उसका मैं आई विटनेस हूँ और उसमें कुछ थोड़ी सी रूहानी बात भी पाई जाती है। बाबा जी को उससे बहुत प्यार था, बेटियों को बहुत मोहब्बत थी। अपनी बेटियां तो बाबा जी हर कोई प्यार करता है, लेकिन उन्होंने गांव की बेटियों को भी प्यार दिया, पूरी गांव की बेटियों को।